दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं दुनिया के एक सबसे खतरनाक सक्रिय ज्वालामुखी के बारे में, जो कि अमेरिका के हवाई द्वीप पर स्थित मोना लोआ ज्वालामुखी के बारे में। यह ज्वालामुखी 1984 के बाद 2022 में फिर से अपना प्रचंड रूप दिखा रही है। यह इतना खतरनाक है, हम इस बात से पता लगा सकते हैं कि इसके आसपास रहने वाले 20 लाख लोगों को चेतावनी दी गई है कि इससे सावधान रहे। आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में नए फैक्ट्स के साथ। धन्यवाद। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल CRK फैक्ट्स लवर को सब्सक्राइब जरूर करें।